हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। तो हम लोग जो है शिवासु मार्केट आया है, चेंसू लेने को आया है और काकेन का बाल काटेगा यहाँ में। काकेन का मम्मी आया है, उसका बाद का बहन भी आया है, तो दिखाता हूँ आप सभी को। सुंदर सुंदर आदि पूरे सीरियस में तो यहाँ में काकेन सो और उधर में है मेरा बसंती। तो बस इतना ही, बाय बाय।